छोटी छोटी बातों पे हल्की फुल्की यादों में करते रहते हैं ये नादानियां, मीठी मीठी है गलती फहमियां, कोई भी ना जाने इनकी परेशानियां। ਮਾਰ ਸੁਣੀ ਮਾਰ ਸੁ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਬਹੂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਤੇਲ ਛਿੜਕ ਕੇ ਅੱਗ ਲਾ ਦੇ। ਸਾਸੂ ਮਾਂ, ਸਾਸੂ ਮਾਂ, ਸਾਸੂ ਮਾਂ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਮੇ ਕਿਆ ਹੈ? ਪੰਜ ਉਂਗਲੀਆਂ। ਅਰੇ ਇਹ ਕਿਆ ਹੈ? ਇਹ ਕਿਆ ਹੈ? ਇਹ ਬਿੱਲ ਦੇਖਾ ਹੈ ਆਪਨੇ? ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਮੇ ਕੋਈ ਚੂਹੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੋ ਬਿੱਲ ਦੇਖਤੀ ਫਿਰੂੰ ਮੈਂ। ਇਹ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਾ ਬਿੱਲ ਹੈ। ਚੂਹੇ ਕੇ? ਅਰੇ ਇਸ ਘਰ ਕਾ ਸਭ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸਮੇ ਆਪਕੀ ਕਾਲਸ ਲਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਨਾ ਮੁਝੇ ਕਿਸਨੇ ਕਾਲ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੋ ਇਸੀ ਘਰ ਮੇ ਰਹਤੀ ਹੂੰ। ਕਿਸੀ ਨੇ ਆਪਕੋ ਨਹੀਂ, ਆਪਨੇ ਕੀ ਹੈ ਕਿਸੀ ਕੋ? ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ, ਫੋਨ ਕਿਸ ਲਈ ਹੋਤਾ ਹੈ ਭਾਈ? ਸਾਸੂ ਮਾਂ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਬਾਤ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਹਰ ਵਕਤ ਬਾਤ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਵੋ ਵੀ ਡੇਢ ਡੇਢ ਘੰਟਾ। ਤੋ ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ, ਭਰ ਦੋ, ਅੱਛਾ ਖਾਸਾ ਤੋ ਕਮਾਤੀ ਹੋ, ਇਤਨੀ ਤਨਖਾਹ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? ਇਨ ਫਜ਼ੂਲ ਚੀਜ਼ੋ ਪੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਪੈਸਾ ਖਰਚ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤੀ। ਟੀਵੀ 24 ਘੰਟੇ ਚਲਤਾ ਹੈ, ਏਸੀ ਹਰ ਵਕਤ ਚਲਤਾ ਰਹਤਾ ਹੈ, ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਬੈਠਤੀ ਹੈ ਵਹਾਂ ਕੀ ਲਾਈਟ ਆਨ ਕਰਕੇ ਆਤੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਖਰਚ ਕਰ ਸਕਤੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਸੇ ਕਮਾਤੀ ਹੂੰ ਮੈਂ। ਤੋ ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਪੁੱਤਰ, ਇਹ ਤੋ ਜ਼ਰੂਰੀਆਤੇ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਆਪਕੀ ਯਹੀ ਜ਼ਰੂਰੀਆਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਤੋ ਮੁਝੇ ਆਪਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਆਪਣਾ ਸਮਾਨ ਬਾਦੀ ਔਰ ਯਹਾਂ ਸੇ ਚਲਤੀ ਬਨੀ। ਰਮੇਸ਼, ਮੇਰੀ ਬਹੂ ਨੇ ਮੁਝੇ ਕਾਰ ਸੇ ਨਿਕਲਨੇ ਕਾ ਕਹਿ ਦਿਆ। ਵੇ ਰਮੇਸ਼, ਹਾਏ ਹਾਏ, ਇਹ ਦਿਨ ਦੇਖਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਮਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗਈ? ਮੰਮੀ ਜੀ, ਮੰਮੀ ਜੀ, ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ? ਰਿਜਾ ਨੇ ਕੁਝ ਕਹਾ ਕਿ ਆਪਕੋ? ਓ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਬੇਵਕੂਫ ਡਰਪੋਕ ਆਦਮੀ ਮੈਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਾ। ਯੇ ਕਹਾ ਹੈ ਰਿਜਾ ਨੇ ਆਪਕੋ? ਯੇ ਤੋ ਮੈਂ ਤੁਝੇ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੂੰ ਜ਼ਨਮਰੀਤਾ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੇ ਤੋ ਉਸੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਾ। ਪਰ ਉਸਕੋ ਤੋ ਕਹਿ ਸਕਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਤਾ? ਕਿਆ ਕਿ ਰਿਜਾ ਤੁਮ ਬੁੱਝਦੇ ਹੋ ਡਰਪੋਕ ਹੋ ਯੇ? ਓਏ, ਉਸਨੇ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਕੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕੀ ਹੈ। ਓ ਹੋ, ਕਿਆ ਕਿਆ? ਹਾਂ, ਉਸਨੇ ਮੁਝੇ ਘਰ ਸੇ ਨਿਕਾਲ ਦਿਆ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਤੋ ਯਹੀਂ ਹੈ? ਓਏ, ਉਸਨੇ ਮੁਝਸੇ ਕਹਾ ਹੈ ਮਨੂਸ ਮਾਰੀ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਮਾਨ ਉਠਾਓ ਔਰ ਯਹਾਂ ਸੇ ਚਲਤੀ ਬਨੋ। ਰਿਜਾ ਕੀ ਇਤਨੀ ਜੁਰਅਤ? ਮੈਂ ਅਭੀ ਬਤਾਤਾ ਹੂੰ ਉਸਕੋ। ਕਿਆ ਬਤਾਓਗੇ, ਬੜੇ ਫੰਨੇ ਖਾਨ ਬਨ ਰਹੇ ਹੋ। ਅਰੇ, ਉਸਕੋ ਡਾਂਟੂਗਾ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ। ਡਾਂਟੋਗੇ? ਇਤਨੀ ਜੁਰਅਤ ਹੈ ਤੁਮੇ? ਹਾਂ ਹਾਂ, ਨਹੀਂ ਵੋ ਮੈਂ ਬਸ ਬਸ, ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਰਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਰਨੇ ਵਾਲੀ ਜਣੋ ਕੋ ਆਪਣੇ ਪੈਰੋਂ ਕੇ ਨੀਚੇ ਦਬਾ ਕੇ ਰੱਖਤੀ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਐਸਾ ਤੋ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ, ਅਬ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਤੋ ਮੈਂ ਵੀ ਕਮਾ ਲੇਤਾ ਹੂੰ ਨਾ ਮੰਮੀ। ਪੁੱਤਰ, ਤੁਝੇ ਆਜ ਤੱਕ ਹਮਨੇ ਥੋੜਾ ਹੀ ਕਮਾਤੇ ਦੇਖਿਆ, ਬਹੁਤ ਤੋ ਕਭੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਾ। ਮੰਮੀ, ਆਪ ਕਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾਏਂਗੀ, ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਰਿਜਾ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰਤਾ ਹੂੰ। ਕੀ ਕਰ ਨਾ ਲਈ ਤੂੰ ਬਾਤ ਆਇਆ ਵੱਡਾ, ਮਾਰ ਖਾ ਕੇ ਆ ਜਾਏਗਾ। अच्छा कमाती हूँ, अच्छा खाती हूँ, एक फ्लैट लेकर अकेले रह सकती हूँ मैं। और मैं? तुम रहो यही अपनी मम्मी के साथ, मैंने ठेका नहीं ले रखा सबका। लेकिन ऐसे कैसे रिजा? ऐसे कैसे भाई, इस घर में मैं कमाती हूँ, मैं यहाँ रहूँ या ना रहूँ मेरी मर्जी। लेकिन हम मियाँ बीवी हैं रिजा। मियाँ बीवी जिंदगी की गाड़ी के दो पहिए होते हैं, समझ आई? नहीं, दो पहिए की तो मोटरसाइकिल होती ना, ब्रूं ब्रूं, गाड़ी थोड़ी। हाँ तो यहाँ जिंदगी की मोटरसाइकिल ही चल रही है, वो भी 70 का मॉडल खचाड़ा, जबकि मैं यहाँ पैसे कमा कमा के दे रही हूँ उल्टा। उल्टा पैसे कैसे कमाते? देखो, बात को मजाक में मत उड़ा, या तो अपनी मम्मी को अभी इसी वक्त यहाँ से लेकर जाओ या फिर मैं चली जाती हूँ। मैं अब तुम दोनों का बोझ नहीं उठा सकती, समझे? नहीं नहीं, रिजा ले भाई, गई भैंस पानी में, मैं कहाँ जाऊँ मम्मी? ਐਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਟੁਰ ਜਾਏਗੀ, ਕੈਸੇ ਜਾਣੇ ਦੇਂਗੇ ਹਮ ਉਸੇ? ਅਰੇ ਮੰਮੀ, ਅਬ ਉਸਕੇ ਪੈਰੋਂ ਮੇਂ ਗਿਰ ਕੇ ਮਾਫੀ ਨਹੀਂ ਮਾਂਗੀਏਗਾ, ਬੜੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਹੋਗੀ ਹਮਾਰੀ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਰਮੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਾਫੀ ਮਾਂਗਤੀ ਮੇਰੀ ਜੁੱਤੀ। ਕਿਉਂ, ਆਪਕੀ ਜੁੱਤੀ ਉਸਕੇ ਸਰ ਪੇ ਬਚਤੀ ਥੀ ਕਿਆ? ਓ ਪੁੱਤਰ, ਜਾਣੇ ਦੇ ਉਸੇ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਕੀ ਦੂਸਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਾਉਂਗੀ। ਓਹੋ ਮੰਮੀ, ਪਹਿਲੀ ਠੀਕ ਸੇ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਦੂਸਰੀ ਕਰਵਾਣੇ ਕੇ ਪੀਛੇ ਪੜੀ ਹੈ, ਦੂਸਰੀ ਕੇ ਲਈ ਕੋਈ ਡਰਾਈਵਰ ਰੱਖ ਲੀਜੀਏਗਾ। ਓ ਚਲੇਗੀ ਪੁੱਤਰ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਚਲੇਗੀ, ਬਲਕਿ ਦੌੜੇਗੀ, ਨਸੇਗੀ, ਭੱਜੇਗੀ। ਕਿਉਂ, ਕਿਸੇ ਐਥਲੀਟ ਸੇ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੋ ਦਿਨ ਭਰ ਘਰ ਮੇਂ ਦੌੜਤੀ ਫਿਰੇਗੀ, ਕਭੀ ਇਧਰ ਕਭੀ ਉਧਰ। ਬਸ ਪੁੱਤਰ, ਤੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹਾਂ ਕਰ ਦੇ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ। ਲੋ, ਬਿਨਾਂ ਦੇਖੇ ਬਿਨਾਂ ਜਾਣੇ ਉਸੇ ਹਾਂ ਕੈਸੇ ਕਰ ਦੂੰ ਮੈਂ? ਦੇਖਾ ਨਾ, ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੂੰ ਵੀ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਡੈਣ ਸੇ ਤੇਰੀ ਜਾਨ ਛੁੱਟ ਜਾਏ। ਹਾਂ ਮੰਮੀ, ਹਾਂ, ਬਾਤ ਬਾਤ ਪੇ ਜ਼ਲੀਲ ਕਰਦੀ ਹੈ ਮੁਝੇ, ਯੇ ਬੀਵੀ ਨਹੀਂ ਚਲੇਗੀ, ਦੂਸਰੀ ਲੇਕਰ ਆਓ, ਦੂਸਰੀ
दूसरी लेकर आऊं। बस पुत्र अब तू अपनी माँ पे छड़ दे, मैं बुलवाती हूँ रशीदा की ती को, अब तो बड़ी सोनी होगी होगी, मैंने तो निक्की जी देखी थी, देखेगा तो देखता ही रह जाएगा। है? मम्मी तो फिर जरा जल्दी से बुलाए, काफी दिनों का कोई ताजा लड़की नहीं देखी मैंने। आए, ताजा लड़की, यही बात तेरा प्यो कहता था, ठरकी जाना हो तो बराबर शर्म जा। कौन? मैं सितारा। आसमान ऊपर है, वहाँ जाए। मुझे खाला ने बुलाया है। किसकी खाला ने? मेरी खाला ने। लेकिन मैं आपकी खाला को नहीं जानती। नहीं, आप जानती हैं, बल्कि आपका उनसे रिश्ता है। अच्छा, कैसा रिश्ता? मेरी खाला आपकी सास है। होंगी, पता नहीं। आप अंदर नहीं बुलाएंगी अपनी सास को? अरे मुझे। आई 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 सही। देख पुत्र, मैं ना कहती थी रशीदा की कुड़ी किड्डी सोनी होगी, देखो देखो। जी जी, देखी तो रहा हूँ अम्मी जी। अरे ऐसा कौन सा अजूबा आ गया इस घर में जो सबको दावतें देकर बुलाया जा रहा है? देखा कैसी सड़ गई, इससे प्यारी जो है मेरी पांजी। मैं किसी से नहीं जलती। हाँ, तुम जलाती जाओ दूसरों को। मम्मी आप इसे अंदर ले जाए ना। जलाने के लिए? हाय तौबा पुत्र, मैं अड्डी कोई जालिम सास थोड़ी हूँ जो अपनी प्यारी सी होने वाली बहू को अपने हाथों से जला दो। क्या क्या क्या, होने वाली बहू? हाँ, तुम तो जा ही रही हो इस घर से, इसीलिए मैंने इसको बुलवाया है कि मेरी खिदमत करे जैसे सास की करनी चाहिए बहू को। मतलब आप रमेश की दूसरी शादी करवा रही हैं? रमेश? मुझे खुद अभी पता चला, कसम से। हाँ झूठा जाना हो तो, तुमने तो अम्मी भरी थी ब्याह करने की। रमेश! मम्मी! क्यों, बाजी को कोई एतराज है खाला? अब बाजी को क्या एतराज होगा, ये तो खुद काबिल एतराज है। आ पुत्र, मैं तुझे तेरा कमरा दिखाऊं, इसे गोली मार, इसे तो अपनी कमाई पे बड़ा नाज है। कमाती जा, पर उठ पीछे आ जा मेरा पुत्र, ऊपर जाओ। दूसरी शादी? दूसरी शादी? माय फुट! आई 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 इधर अंदर। ए बचाओ, अरे कॉलर छोड़ मेरा। के बच्चे, क्या हरकत है नीचे? और तुम जो मेरे साथ करी, क्या हरकत है? अरे मैं तुम्हारे साथ फिर से हरकत करूंगी। बड़ा शौक चढ़ा जरा आपको दूसरी शादी का? हाँ जान, फारिग बैठा था, सोचा दूसरी शादी कर लूं। रमी क्या गला दबा दूंगी। अरे भाई इतनी खुशी क्यों हो रही है, अपना गला क्यों दबाओगी? खुशी? माय फुट! दो नंबर। चुप करो, अब मैं कहीं नहीं जा रही, मैं यही रहूंगी तुम्हारे पास। तुम्हें अब कदर हो रही है मेरी? कदर? मुझे तो फिकर हो रही है तुम्हारी। तुम्हारी मम्मी जो अपने साथ उठा के शाबे साकेब लेकर आ गई हैं। अरे वो शाबे साकेब नहीं है, सितारा नाम है उसका। दूर रहना उससे, समझे? शादी के बाद? तुम्हें बड़ा शौक हो रहा है शादी का, मेरा जरा भी एहसास नहीं है तुम्हें। तुम्हें भी तो बड़ा जाने का शौक हो रहा था, मेरा एहसास था? नहीं नहीं, हाँ था था था। देखो रमीज, आई एम सॉरी। देखो प्लीज, देखो तुम अब दूसरी शादी नहीं करोगे ना? जान मम्मी का हुक्म तो मानना पड़ेगा। बाय मम्मी का हुक्म। माय फुट! अच्छा हुआ तुम्हारे साथ, ऐसा मुंह टूटेगा इसका। अच्छा मुझे ये बताइए कि मैं आपको कैसी लगी? अब क्यों, आपको किसी ने मुझ पे खींच के मारा है? नहीं, मेरा मतलब है कि मैं आपकी पहली बीवी से अच्छी हूँ ना? तौबा तौबा तौबा, वो ऐसी मर्दाना शक्ल की है, रात में जब मेरे बराबर में सोती, मैं कभी कभार कहता हूँ राजा भाई उठ के अपने कमरे में तो जाऊं। और मैं? तुम तो आसमान का सितारा हो, दुखी दिलों का सहारा हो, जिंदगी का मकसद हमारा हो, तुम समंदर मैं किनारा हूँ। उफ़ल्ला, आप तो बहुत रोमांटिक है। हाँ हाँ, इधर छोटे रोमांटिक का काम ही नहीं है, दूसरी शादी है ना इसीलिए। अच्छा वो आपकी बीवी को मुझसे शादी में कोई एतराज तो नहीं है ना? अरे उसका पत्ता तो मम्मी ने साफ कर दिया तुम्हें बुलाकर, तुम परेशान मत हो। तो फिर मैं शादी की तैयारी करूं? हाँ हाँ, तुम लुड्डी डालने की प्रैक्टिस करो, डांस की प्रैक्टिस करो, अच्छे कपड़े बनो, जाओ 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 एंजॉय करो, जाओ जाओ। अल्लाह मुझे शर्म आ गई। मुझे भी, इससे होगी मेरी शादी। ओ ओ ए हीरोइन, रुको। जी बाजी। बाजी, खबरदार जो तुमने मुझे बाजी कहा। अच्छा तो आपा कहूँ? या तो तुम बहुत चालाक हो या फिर तेज, तुम सीधी बनी हुई हो ना? हाँ देख ले, बिल्कुल सीधी हूँ, कहीं से टेढ़ी मेढ़ी तो नहीं हूँ ना? तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम किसी का घर तबाह करने आ गई? लो मैं कौन सा बम बन के आ गई हूँ, मैं कैसे किसी का घर तबाह कर सकती हूँ? अरे खुद की शक्ल बम से कम है क्या? मेरे शौहर को देखते ही साथ लट्टू हो गई। अच्छा वैसे मुझे लट्टू चलाना नहीं आता। सुनो लड़की, रमीज मेरे शौहर है, तुम उनसे शादी नहीं कर सकते। अच्छा लेकिन वो तो कर सकते है ना, और वो तो कर रहे। उफ़ल्ला मुझे ना बहुत सारी तैयारी करनी है, देखिए आप भी जरूर आइएगा। ठीक है बाजी, बाय। जी माय फुट! सासू माँ, क्या है? मुझे आपसे जरूरी बात करनी है। मुझे नहीं करनी, आग लगी होगी ना तुम्हें अभी। आप मेरे ऊपर सॉकेट लाने का प्लान बना रही है, तो मेरे तो तन बदन में आग लगनी है ना। अच्छा
तो मुझे भूख लगी, ऐसा करो चोली में 5-6 रोटियां रख के गर्म कर दो मुझे। तो पकवाइए ना अपनी नई होने वाली बहू से। हाय हाय, वो तो ऐसी कोई नरम मुलायम फुलके बनाती है कि तबीयत खुश हो जाए। हर रोज मेरे पुत्र को नमक ताजा खाना बना के खिलाएगी। तुम्हारी तरह थोड़ी हर रोज बाहर से रोटी आई होती है। ये आप ठीक नहीं कर रही हैं। और तुम भी हमारे साथ ठीक नहीं कर रही हो। बड़ा नाज है ना तुम्हें अपने पैसे पे, हमें अपने पैसे पे नचाती हो। और इसके नाम पे तो बड़ी बड़ी जायदादें जमीनें हैं सितारा के। इसका मतलब है ये आपका आखिरी फैसला है? बिल्कुल आखिरी फैसला। क्या? हाय नीति, ये ओ तेरा चन ते तू उसका सितारा हैं? तुम दोनों एक दूसरे की बचपन की मांगो। ये तो पता नहीं कहाँ से डैन पिछल पैरी उसके पीछे लग गई मेरे पुत्र के। पर खाला जान, रमेश तो खुश है ना? खुश तो रखेगी तू उसे पुत्र। उसे तो अपनी बॉडी से इस व्याह में सिवाय बेइज्जती के कुछ और नहीं मिला। हाँ मैं पूरी कोशिश करूंगी, पर हम क्या यहीं पे रहेंगे? हाँ ते और क्या, उसके प्यो का घर है जो जहेज में लेके आई, उसे तो जाना ही पड़ेगा इधर से। हाँ? क्यों हो गया पुत्र, तुम्हारा मुंह क्यों लटका हुआ है गोड़ों तक? वो रिजा है ना, उसने मेरी और सितारा की सारी बातें सुन रही है ना। हाय अल्लाह, हम तो बड़े रोमांटिक बातें कर रहे थे, ये तो बहुत गलत हुआ। बिल्कुल सही हुआ है, बहुत अच्छा हुआ है। और छाड़ो उसे। मम्मी हम ज्यादती कर रहे हैं वैसे रिजा के साथ। गाल सुना है, तू इस प्यारी सी कुड़ी से ब्याह नहीं करना चाहता? नहीं मम्मी, ऐसे कैसे, रिजा को अल्टीमेटम तो देते ना, अचानक ये ठीक भी तो नहीं है ना। पुत्र सितारा, तुम जरा अंदर जाना। पर आंटी, जरा कैसे जाऊँ, पूरी चली जाऊँ? आप पुत्र पूरी चली जानी कुते है तू, जाओ। अच्छा खाला। रमेश, तुझे पता है ना मैंने इस कुड़ी को क्यों बुलाया? हाँ, मुझसे शादी के लिए ना। वो तो ठीक है पुत्र, पर ये तुम्हारे बचपन की मंगेतर है, पहले भी मिस हो गई थी। मम्मी बचपन की बातें बचपन में खत्म कर दी थी ना, अब इस वक्त जवानी में क्यों बुलाएं? वो क्या हो गया, सटिया गया, बिदक क्यों गया? अरे बिदक नहीं रहा हूँ, डर रहा हूँ रिजा कोई उल्टा कदम ना उठा ले, आप जानती हैं उसे अच्छी तरह। इससे पहले तुम कार चुक लो सिर पे, जाओ जाके कह दो उसे टिठाई से कि तुम सितारा से ब्याह कर रहे हो। कह दो टिठाई से? अभी इसी वक्त जा और जाके बात कर, तेरे जज्बात ठंडे ना पड़ जाए। जा फटाफट। कान खोलकर मेरी एक बात सुनो तुम। एक मिनट आया। अरे कहाँ चले? अरे भाई स्क्रू ड्राइवर लेने, कान खोल ले। मेरी बात सुनो, उससे शादी करने से पहले ना तुम्हें मेरी लाश पे से गुजरना होगा। गुजर जाएंगे, तुम मरो तो सही। नहीं नहीं, मैं तो सिर्फ मिसाल दे रही थी, ऐसे ही कहते ना जब किसी मुसीबत में फंस जाते हैं तो। फंस तो मैं गया हूँ, समझ नहीं आता तुम्हारी सुनो या मम्मी की। नहीं नहीं नहीं, देखो तुम मेरी सुनो, मैं तुम्हारी बीवी हूँ ना, मैं तुम्हें पैसे भी देती हूँ है ना। हम ना दुबई भी चलेंगे। नहीं नहीं, मैं वहां नहीं जाऊंगा। क्यों? मैं तो लंदन जाऊंगा सितारे की जमीन बेच के। सितारा सितारा सितारा, अरे कान पक गए मेरे सितारा सितारा, सुन सुन के अब तो गिरने वाले होंगे। क्या तुम्हारे कान पक गए ना? अरे तुम तो मुझ पे फिदा हो गए थे, तुम्हें तो पहली नजर में मुझसे प्यार हो गया था। हाँ, फर्स्ट साइड के बाद जब तुम्हें 2-3 दफा और देखा तो कुछ खास नहीं लगी, लेकिन मजबूरी थी। हाँ जो कह दिया था। व्हाट, तुमने ऐसा कहा मुझे? हाँ भाई, अब सितारे के सामने मेरी कदर कहाँ होगी, वो नई नवेली दुल्हन जो है तुम्हारी है ना। शाया, शट अप, चुप करो तुम। मैं भी देखती हूँ कि तुम ये दूसरी शादी कैसे करते हो, देखना मैं करती क्या हूँ तुम्हारे साथ। रिजा, अरे यार इसका तेवर ठीक नहीं लग रहे, कुछ ना कुछ गड़बड़ करेगी। मम्मी मम्मी। नहीं पुत्र सतारिये, इसको तुम अपना ही कार समझो। अच्छा, फिर ले आए मकान के कागजात। हैं कागजात क्यों पुत्र? आपने तो कहा है इसे अपना ही घर समझो। नहीं टहनिए, मैंने तुम्हें रमीज के दिल पे कब्जा करने के लिए बुलाया है। अच्छा खाला, ये रिजा बहुत खतरनाक है क्या? हाय नहीं, पूरी डैन है डैन, जो खेतों में नहीं आ जाती थी अपने पिंड में, खा गई मेरे पुत्र को। अच्छा फिर वो कौन था जो बाहर मिला था? पुत्र अब तू बड़ी होगी, बेवकूफों वाली बातें अब ना किया कर पुत्र। हाँ, इससे ज्यादा बेवकूफी वाली बात तो मेरी मम्मी करती है ना, इसका मतलब है वो मुझसे बड़ी बेवकूफ। अच्छा छठ पर ये बता रमीज, तुझे कैसा लगा? बड़े होकर बहुत अच्छे हो गए। अब तुम कुछ ऐसा करो कि तुम उसे चंगी लगो। मसलन? मसलन क्या करूं? मसलन उससे बातें करो, कोई गपशप लगाओ, उसके ख्यालात जानने की कोशिश करो कि रिजा के बारे में उनके क्या ख्यालात हैं। ये पहले तो बड़ी रोमांटिक होती थी, अब बदल गई है। किसके, उनके या रिजा के? ओहो उसके लिए,
अब तुम ऐसा करो, रमेश के पास जाओ, हंस हंस के उससे बातें करो। क्यों? अगर मुंह बंद करके बात की तो क्या वो मेरी बात नहीं सुनेंगे? और बेवकूफ है, मुंह बंद करके बात करोगी तो आवाज कहाँ से निकलेगी बाहर? हाँ, नहीं नहीं, मैं बहुत जोर जोर से बोलूंगी, आप देखिएगा। और इतनी भी जोर से ना बोलना, नहीं तो रिजा सुन जाएगी। या अल्लाह, मैं कितने फंस गई। तो अच्छा है ना, सुनने दे, आग लग जाएगी। हाँ, तू तो वही सोच रही है जो मैं सोच रही हूँ। अरे खाला जी, मेरी अम्मी आपकी कजन है तो असर तो आएगा ना? असर तो अब होगा बहू पे, बल्कि असरात हो जाएंगे। आप फिक्र ही मत कीजिए, मैं आज सेब की तरह चिपक जाऊंगी। हैं, मेरे पुत्र से? नहीं, आपके बहू से। आए वाह पुत्र वाह, तू तो मेरी तवक्को से ज्यादा डेंजरस निकली है। आ जा मेरा पुत्र, आ जा। शाबाश रमेश। रमेश क्या है? एक बात बताओ मुझे, उस लड़की का नाम क्या है? चुआरा? चुआरा नहीं, सितारा। हाँ हाँ, वही तारा मसी। तुम इतना उससे रोमांटिक क्यों हो रहे थे? अरे भाई, वो मेरी होने वाली बीवी है, उससे नहीं करूंगा तो क्या तुमसे करूंगा? ऑफ कोर्स, क्योंकि मैं तुम्हारी हो चुकी बीवी हूँ। हाँ ना, तुम तो हो चुकी हो ना, अब तुमसे कितना रोमांस करूंगा मैं। अब सोचो, वैरायटी तो होनी चाहिए ना। वैरायटी? तौबा तौबा रमीज, मैं तुम्हें ऐसा नहीं समझती थी। मैं भी तुम्हें ऐसा नहीं समझता था। तुमने मुझे और मेरी माँ को घर से निकलने का कहा ना, अब मुझे बड़ा अफसोस हुआ इस बात पे। अच्छा, वो तो मैंने गुस्से में कह दिया था। हाँ ना, लेकिन कह तो दिया ना, दांत और मुंह से निकली हुई बात दोबारा वापस नहीं आती है। देखो रमेश, अगर तुमने उससे शादी की ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। तुम ऑलरेडी उसके सामने बुरी लग रही हो, वो ज्यादा प्यारी है। सितारा सितारा, तभी उससे रोमांस जा रही है। हाँ हाँ, तुम मर्दों को तो हर वक्त लड़की चाहिए कोई ना कोई रोमांस के लिए। हाँ तो हमारे मुआशरे में ऐसा थोड़ी होता है कि लड़कों से रोमांस किया जाए। रमेश, तुम कुछ ज्यादा ही बेबाक नहीं हो रहे आजकल? हाँ हाँ, तुम तो मुझे हमेशा अपनी जूती के नीचे दबा के रखना चाहती हो ना, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। मैं होशियार हो गया हूँ और मुझे तुम्हारी सोच का पता चल गया है। अच्छा, क्या सोच है मेरी बताओ। देखो रिजा, छोटी सोच और पाँव में मोच किसी को आगे बढ़ने नहीं देते, और मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ, समझी? हाँ हाँ, बढ़ो आगे, थाम लो सितारा और निकलो आसमानों पर। वो सितारा है, रॉकेट नहीं। और हाँ, तुम अपने कपड़े पड़े निकाल लो जरा। उसके लिए? अरे भाई, मेरे लिए। अरे मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि मेरी शादी में तुम क्या कपड़े पहनोगे? अच्छे से पहनना, प्यारी लगनी चाहिए। ओके बाय। आई थैंक। पता नहीं रमेश को क्या हो गया, इतनी जुर्रत कहाँ से आ गई है इसमें। यकीनन सासू माँ ने खूब पट्टियां पढ़ाई होंगी, तभी तो वो कह रही थी आखिरी फैसला है। मुझे लगता है रमेश से मुझे बात करनी पड़ेगी, प्यार से बात करनी पड़ेगी। रमेश, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। जी बोले। आप मुझसे शादी कर रहे हैं ना? नहीं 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 नहीं, सालगिरह करते हैं, खर्चा कम हो। सालगिरह? मगर अभी तो हमारी शादी भी नहीं हुई, सालगिरह कैसे हो सकती है? ओफ मेरी माँ। माँ? नहीं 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 नहीं, मतलब सितारा, देखो मैं कहाँ फंस गया। कहाँ दिखाइए। अरे मेरा मतलब है कि अंदर जाऊँ तो रिजा का मसला, बाहर आऊँ तुम्हारा थोड़ा, लॉन्च में जाऊँ मम्मी की प्रॉब्लम। यार मैं ट्रायंगल में फंस चुका हूँ। ओफ अल्लाह, अब मैंने क्या किया है? मैं तो खाला के कहने पर आई हूँ। आप मुझसे शादी करेंगे ना? तो तुम बार बार क्यों पूछ रही हो? नहीं, वो आप खाला से कुछ कह रहे थे ना कि आप आगे पीछे हो रहे हैं। नहीं नहीं, मैं तो अपनी जगह पे खड़ा हूँ, ये देखो। देखें, मुझे आपसे हर हाल में शादी करनी है, आप मेरे बचपन के मंगेतर हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, कर लेंगे कर लेंगे, क्या हुआ? अच्छा, वैसे आप मुझे शादी के बाद कहाँ ले जाएंगे? हनीमून पे? हाँ, छत पे ले जाऊंगा। छत पे? हाँ ना, छत पे ले जाऊंगा तो कहूंगा हनी देखो मून, हनीमून। नहीं, मुझे ना मरी जाना है। और मुझे मरी जाना है। दो दो बीवियां, इस तरह नहीं करो, ये पकड़ो। सुने? या सुनो, छोड़ो। वो खाला जान। ओ पुत्र, अब तू मुझे हौली हौली मम्मी कहने की आदत डाल, मम्मी। जी ठीक है। अच्छा, वो मैं पूछ रही थी कि रमेश के नाम पे दो जमीनें थी ना वो गांव में। पुत्र, एक जो थी वो तो मैंने बेच के इसका ब्याह किया था, और दूजी इस मनुस मारे ने उस मनुस मारी के नाम कर दी। अच्छा, तो फिर रमेश के नाम पे अब क्या है? उसके नाम उसका अपना नाम ही है बस पुत्र, अब ना कोई काम करता है ना तंदा। एक पते की बात बताऊं? क्या? और रमेश ने तो उससे ब्याह इसलिए किया था कि वो जॉब करती है, कमाती है, और उसको क्या चाहिए? छोड़ो मुझे, मैंने कहा छोड़ो मुझे, मैं ये जहर पी के रहूंगी। ओए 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 ओए, रोको रोको इसे, जिसने जहर पी लिया तो फांसी लग जाएगा, तू सारे फनस जाएंगे हम। रिजा मेरी बात तो सुनो। मैं कुछ नहीं सुनूंगी, तुम करो शादी, शादी करो तो मैं ये जहर पी के रहूंगी। अरे भाई, मैं तुम्हें ये बताना चाह रहा हूँ, ये जहर की शीशी नहीं है। हाँ, ये जहर नहीं है? नहीं है ना, तभी कह रहा हूँ कहो तो ला दूँ। क्या हो गया, पागल तो नहीं हो गया रमेश? अरे पागल तो ये हो गई है, इसमें खोपरे का तेल भरा हुआ है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। तीन मिनट।
बोलो बोलो। मैं कुछ कहना चाहती हूँ। अब तो कबूल है कबूल है कबूल ही कहना डायरेक्ट। नहीं मैं आपसे शादी नहीं कर सकती। मैं क्यों नहीं कर सकती भाई? नहीं कर रही? जी हाँ, क्योंकि मैं ऐसे इंसान से शादी नहीं कर सकती जो कंगला हो। मैं तो समझती थी आपके पास जायदाद है, जमीन है, दौलत है, अच्छी नौकरी है, मगर ये घर तो किराया का है और जमीन इसके नाम है। हाय हाय पुत्र सितारा, तुम ये क्या कह रही हो? कोई होश में तो हो तुम? जी हाँ खाला, अम्मी ने मुझे यही कह के भेजा था कि अगर आप लोग के पास दौलत हो, जायदाद हो तो ही शादी करना, वरना इसके मुँह में लात मार के चले जाना। आई एम सॉरी, मैं इससे शादी नहीं कर सकती कंगला कहीं का। अब तुम करो मेरे साथ गुजारा। अरे भाई अल्लाह ही मालिक है तुम्हारा। ये जोड़ा आज मैंने इसलिए पहना है कि आज मेरे प्राइस बॉन्ड की कुरानदाजी है। अभी निकला तो नहीं ना? अब क्यों नहीं निकलेगा, मेरा एक पति जय रिश्ते का वो निकालेगा मेरा बॉन्ड। अरे पप्पो मुबारक हो मुबारक हो, आपका 1 करोड़ का प्राइस बॉन्ड निकल आया है। ओए पुत्र, मैं 1 करोड़ रुपए की मालकिन बन गई हूँ, मेरा प्राइस बॉन्ड निकल आया है। 1 करोड़ जो है ना ये सिर्फ मेरे हैं। मैं आपका बेटा हूँ मम्मी। कौन सा बेटा, कहाँ का बेटा, तुम्हें तो मैंने मंदिर की पौड़ियों से उठाया था।